अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, अच्छी किचन में हम बना रहे हैं जो फूल गोभी अदरक लहसुन का पेस्ट तैयार करके मैंने इसमें फूल गोभी डाल दी है। जो आबादी वगैरह है इसकी मर जाएगी, जिनको स्टमक का प्रॉब्लम है फूल गोभी की नहीं खा सकते, वैसे बना के खा सकते हैं। फूल गोभी हमारी अदरक लहसुन के पेस्ट में थोड़ी सी गल गई, उसको मैंने निकाल लिया। बाद में मैंने जी प्याज टमाटर और जी लाल मिर्च हल्दी और नमक वगैरह डाल के मसाला कर लिया रेडी। फूल गोभी इसके अंदर डाल के मैंने जी आलू के साथ साथ बॉयल किए ताकि बिल्कुल भी बादी ना बने, ठीक है। उसके बाद मैंने नारदाना गरम मसाला और सूखा धनिया पीस के इसके अंदर ऐड कर दिया है, ठीक है जी। अच्छी तरह इसको हम भून लेंगे। इसके बाद हम आलू डाल के इसको जी कर लेते हैं दम के ऊपर रख के। फूल गोभी हमारी रेडी होगी। इसके बाद मैंने हरी मिर्च हरा धनिया और लेमन डाल के जी इसको कर लिया है रेडी। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।